वेलकम बैक फ्रेंड्स। जस्ट ए शॉर्ट वीडियो आप लोग के साथ शेयर करना था और इस बात को शेयर करने में मुझे बेहद मुसर्रत हो रही है कि हर साल की तरह इस साल भी जनाब सैयद इफ्तिखार हुसैन साहब ने रानी कोठी दरबार में एक शानदार विंटर फेस्ट का इंतजाम किया, जहां बोन फायर वगैरह हर चीज मौजूद थी। शहर के मुअज्जज़ हजरात, रिश्तेदार, दोस्त यार, खास और अकारिब लोगों को सबको दावत दिया गया था। ये एक खुसूसी दावत थी जिसमें चुनिंदा मेहमानों को बुलाया गया और उन लोग के साथ बाहम मसले पे और हर तरह की गपशप की गई थी, जिसमें हम लोगों का भी दावत था और हम लोगों ने भी उसको बहुत एंजॉय किया। शाम हो चुकी थी और सर्दी की चादर में रात गुजर रही थी। ऐसे में जब आग जल रही थी और उसके चारों तरफ से शहर के मुअज्जज़ हजरातों के साथ और इंटेलेक्चुअल्स के साथ और लीडर्स के साथ जो गपशप का माहौल था वो वाकई में बहुत ही ज़बरदस्त था, बहुत ही सुहाना था। इसको हमने चाहा कि तो थोड़ा आप लोग के साथ शेयर करूं कि हर साल यहाँ पे दावत दी जाती है और इस साल भी इसका पूरा ख्याल रखा गया। टेंट वगैरह में खाने वगैरह का इंतज़ाम किया गया था। बूफे सिस्टम को आम तौर से हम लोग उतना पसंद नहीं करते हैं और हमारे यहाँ उसकी रिवायत को भी बहुत ही अच्छी नहीं मानी जाती है, इसलिए जो पुरानी रिवायात हैं उसी को फॉलो किया गया और टेबल कुर्सी का माकूल इंतज़ाम किया गया था, जिस पे बैठ के हम और जनाब सैयद इफ्तिखार हुसैन साहब, जनाब सैयद मोहम्मद हसन साहब वगैरह सारे लोगों ने जो है बड़े शौक़ और ज़ौक़ के साथ खाने का लुत्फ़ उठाया और मज़ा किया। हमने चाहा कि थोड़ा सा अपडेट आप लोग को देते चले कि इस वक्त रानी कोठी दरबार का जो माहौल है कितना खुशगवार है और आने वाले वक्तों में भी बहुत सारे जो फंक्शंस वगैरह होंगे वक्तन बवक्तन छोटा छोटा क्लिप्स वगैरह वीडियो वगैरह हम लोग उसको ज़रूर आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी अपनी ज़िंदगी में खुशी और बहुत ही अच्छे से वक्त गुजार रहे होंगे। साथ भाईचारगी के साथ जो है वक्त गुजारिए। क्या हुआ? हम आपसे मिल रहे हैं, आपको बुलाना होता तो हमसे नहीं बोलते। गलती से ऐसी जगह मिले तो उसको आप अवॉइड नहीं करें। वो अंसारी साहब है जो नेशनल टूरिज्म के केयर मौजूद, छोटे भाई जी खान साहब हैं, जहाँ भी है खुश रहिए। शुक्रिया फ्रेंड्स। इतना समझदार चाहिए।